बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं इस्माइल और आप देख रहे हैं विलेज फूड इस्माइल। तो वीवर्स, आज मैं आप लोगों को खसखस वाली चाय बना के दिखाऊंगा। बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही आसान है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, तो आइए हम आपको बताते हैं। तो जी हाँ, ये वीवर्स हमारे पास ये खसखस रखा हुआ है, ये आप देख सकते हो। ये तो ये खसखस के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। सर्दियों में इसकी चाय पीने से बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। तो ये दिमाग को भी ताकत देता है और इससे जो खांसी ज़ुकाम, ये इससे फ़ौरन निजात हो जाती है। अगर आदमी इसका 1 कप दिन में 1 बार या 2 बार पी ले तो सर्दियों में ज़ुकाम की शिकायत दूर हो जाती है। तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो मैं आपको बना के दिखाता हूँ इसे कैसे बनाया जाता है। तो जी हाँ विवाद, इसमें हम 2 कप दूध डाल लेंगे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी हाँ विवाद, खसखस को हमने धो लिया पानी में, तो अब हम इसमें डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसमें हम चाय डाल देंगे, चीनी डाल देंगे। जी हाँ विवाद, इसे डालने के बाद हम इसके ऊपर ढक्कन रख देंगे थोड़ी देर के लिए। तो जी हाँ व्यूअर्स, ये पक के तैयार हो चुकी है। अब हम इसे कप में डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी हाँ व्यूअर्स, खसखस वाली चाय मैंने आपको बना के दिखाई है। बहुत ही मज़े की है और बहुत ही आसान है और इसके फ़ायदे बहुत हैं व्यूअर्स। इससे खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और सर दर्द की बीमारी से आप निजात पा सकते हैं। इसे सर्दियों में आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें और इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। तो व्यूअर्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा और बेल की घंटी को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो आने वाली सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। व्यूअर, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।